बंदर पेड़ पर बैठा है और चिड़िया के घोंसले से फल गिरा रहा है। चिड़िया दुखी होकर बंदर को समझा रही है, लेकिन बंदर नहीं सुनता। बंदर पेड़ से फिसलकर गिर जाता है और चोटिल हो जाता है। चिड़िया दया दिखाकर घायल बंदर की मदद कर रही है। बंदर शर्मिंदा होकर माफी मांगता है और वादा करता है कि अब किसी को परेशान नहीं करेगा। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब।